चार्ट ला के जीमेल में मैं आता मेरे सारे टीवी डॉक्यूमेंट्स और जीमेल से ते एक से वर्षन सारे हैं थोड़ी और एक बड़ी बड़ी गेम से उधर क्या था मेरा चार्जर तेरा चार्जर वो नहीं पिया ये ना ये इकट्ठा थी यहाँ पे यो हाँ एक गाड़ी तो मेरा फोन में ना एक तो चार्जर में उनको आता हूँ जो सही क्या मिले एक जी में यार ये सारा खाटा उड़िया है चूना एक फोन है जा बदले ये सारा काम खराब फोन है काम खराब बदला फोन है क्यों लगा पहले क्यों लाया आप मेरे ला मामा लाई दा खरीदे क्यों ना तो वो ना तो क्या हाँ ठीक है लग जाकर कुछ नहीं बात है जी यकदम में सारा सारे कपड़े पहनती यार दूसरा सो भी शीट में करते हैं तो थोड़ा आप हो गया मॉडल घर वैसा ना मेरे को ये क्रोमा की वो चाहिए तो क्या हमें क्रोमा की कोरोना क्रोमा क्रोना कोरोमा हाँ शीट क्रोमा की उधर क्या है लैपटॉप ना हलांगे और क्रोमा की होती है जो ग्रीन स्क्रीन नहीं होती ग्रीन समझ वो यूट्यूबर जो बड़े बड़े वीडियोस बने ना ते वो पीछे इन्हें क्या नहीं बैकग्राउंड में पहले पीछे ग्रीन स्क्रीन लेना पर्दा ला देना वरुण तो वीडियो रिकॉर्ड करते वर एडिट करें तो पिछला बैकग्राउंड हटा रहे वो पाइए मेरे को बड़ी सारी वो आचार्य फुला दे गेन किया मैं और मेरे तक घर सेटअप नहीं बने चार्जर सॉन्ग तू वाले सॉन्ग वाला चल कुछ जान छोड़ ये बेचना है तक पे हाँ मैं बंदे को कैप काट गिदे मी एक डिवाइस वास्ते 300 दे देंगे महीने में ये तो दादा की दे गेंद लाऊंगे सारी शॉर्ट बना दे बैग कितना चार्ज वैसे लैपटॉप प्लाजे थे यूनिट आवर एक्स्ट्रा लड़े थे ना कुत्ते को हाँ अच्छा तो पता ही नहीं किया ना और दिन डूब डाले रेंजर था तो बाहर हुआ है लोगों ने
उथे ना जो पैसे वाली बहू लाहौर एक बंदा साहब ये मतलब वो आके खबर लवाते हैं। अच्छा कहती खबर लगा रही तूने भाई तो साहब ये कहना है तेरा यार जानवर के हकूक क्या होते हैं, ये वाइल्ड लाइफ के हकूक के दे जानवर जोन की ना करिए दे कोला दे फलाएंगे फलाना तीरे होती है खबर पाओगे दे। अच्छा कुडू वाला एनजीओ वाले आ गए नहीं और रह जा रहा है उन्हें आगे अगर तो बांटने के मेरे तो सारी बस्ती को मार खड़े से बोला थे अगले गई माफी मांगे ने कुत्ता भी घेरने दी बेचते भी कितने पर्चे भी बैठ रहे थे। ठीक है कुत्ता भी जा गए पैसे ही खा गए काका संग एक दफ़ा हो गया से ये एक दफ़ा ऐसे शायद है और चला दरबार में मुझे रही मेरा वो से मुजावर बैठा दरबार में पैसे देते कहीं बड़ी दरबार है भाई आज 3-4 साल पहले की गल है वो आख्या भाई 500 इतना खुला कहना आगे 50 रख गए बे वाला आ गए उन्हें 500 गल कर सकते वो आगे पीर को ला गए ना वो तो अल्लाह रो पिया मेरा तो 500 गया गाड़ प्लस 15-17 बंदे के वजह से बड़ा रोला पिया अल्लाह आखिर गला खुलवाया हाँ हाँ पैसे ना 100 कटिया 400 आपसे किदा से इवें ये सवाल किया उसे अपना सखी सरवार उत्थे कुटेंदा आई अब मेरे एक बंदे को भई असा दरबार दे आवे दे मत्था टेको सारी मर्जी जितने पैसे दो वो कहना इत्थी सट्टो अब मेरा पीरा की आई थी कि ना मैं जो खलीफे बड़े बदमाश थे पुत्र ये कलंदर वान कलंदर और जैसा दरबार है हम दूर अभी बड़ी करने की उतना 5-6 मुशरंडे बनाने ओ गेंदे गले पूरे बड़े नहीं आले के उनका 500 था ई में करना नहीं में रात में किसी पे आ रहे हैं सखी सरवार यो काम है सखी सरवार पता है क्या है असा के निशान लाद रखे हो उसे उतना पत्थर कट्ठे थे प्यान ते अपना गले एक पिया भाई कुछ है कहना ते मैंने को आख्या मैं क्या आप अगले साल जननी है उसे ना दरबार इतने दिखाए दरबार बनी भी उसे पहाड़ा तो उत्ते चोटियां मानते थे जो लाइक ने चढ़ ले असा कलंदर ना काफी से दे थे ठीक है असा जो ला में दे ना जितना कुछ है तो दरबार बनी थी इवें गाल है बस लंग दे टप ते कुछ झंडाड़ा ही गया कि गले सटी गया करें दे इवें जिवें थोड़ा जिहा शो ऑफ थी मन पै गई बंदा भी लाड़ी तो ने ये बिजनेस वाला ना बात है सखी सरवारे पहाड़ ने चोटियां उत्ते बनाई खड़े नहीं उत्ते तो पीर से माने ऐसा ये उतो दे फकीर बंदे को कपड़ा साट गिंदे नहीं बद गिंदे पैसे दे दे वैसो जितना तक पैसे ना रहे गिले गिले सी होता बदला सी तो रहना नहीं सखी सरवारे ना थाने बात आती है क्या है धागा जाती ना हाथ पे बंद लेकिन कोर्ट में ठंडल में गया हम ना उतना ऐसे इनका ना आई समझे लेकिन असा जो था डूडी रिया सब कुछ नहीं दे मतलब नेड़े बंदा कोई कहने जिवें बाकी जा खसण पावे ना और बिठाना ले उठाएंगे ना लेस नहीं है थी जो कारण से देखा वेड़ियां निकल गई तो साको कोर्ट में ठंड कोई कहन टकरेगा समा साको कोर्ट में ठंड कोई कहन टकरेगा